तैयार करिए एक साइड को बर्तन जो रखे पीतल के हैं स्टोन के डेक्चे है गोल सा जो है वो तवा है चपातीस के लिए गन्दम मसाला पीसने के लिए बड़े बर्तन जो रखे वो हलवा कद्दू के है कुछ चमचे हैं पिलर के ऊपर सूप को पानी के जूस पीने के लिए ये छोटा सा लकड़ी का जो डब्बा रखा हुए साथ ही ये चूहेदानी है चूहे पकड़ने के लिए इस्तेमाल करते थे बाकी ये कमरा फ्रिज की जगह भी इस्तेमाल करते थे ये अंग्रेजों के लोगों का एडिशन है बाथरूम बना है असलान इस वीडियो में मैं आपको फोर्ट का फुल विजिट जा रहा हूँ अंदरूनी मनाजिर और वहाँ पे रखे हुए वहाँ पे गाइड मौजूद हैं, उनसे भी मालूम लेंगे हम और उस फोर्ट की हिस्ट्री के बारे में बात करेंगे उस फोर्ट की ब्यूटिफिकेशन के बारे में रेनिवेशन के बारे में जो पहले हो चुकी है उस फोर्ट की रेनोवेशन किस टाइम हुई और कौन कौन उस फोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और इस कल्चरल हेरिटेज को बचाने के लिए किन लोगों ने किरदार अदा किया है आज तक इस हवाले से और खसूस हंजा की जो कल्चर है उसके हवाले से हम बात करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कल्चरल क्लाथ यहाँ पे इनके ड्रेसेस पड़े हुए हैं यहाँ पे और काफी सारी दुकानें हैं हंजा की कल्चर की अक्कासी करती हुई नजर आ रही है यहाँ पे काफ़ी सारे टूरिस्ट आते हैं हर साल हजारों की लाखों की तादाद में आते हैं इस फोर्ट का विजिट करने और यहाँ से आगे फिर अताबा लेक का भी विजिट करते हैं कुछ वीडियो सीरीज में मैं आपको लेक का भी विजिट करवाऊंगा और वहां पे बोर्डिंग की फीस के हवाले से टिकट्स के हवाले से कितना पैसा उन वो लोग लेते हैं बोर्डिंग करवाने के उस हवाले से भी बात करेंगे तो यहाँ पे अभी मैं आपको लेके चल रहा हूँ फोर्ट की तरफ बल्दित फोर्ट जो कि बहुत ही फेमस है और यहाँ ऊपर अभी हम आ चुके हैं फोर्ट के लॉन में बाहर वहां से आप पूरे हुंजा का नजारा कर सकते हैं ये है बैरूनी मनाजिर ये हैं फोर्ट के ये सारे बैरूनी मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ जा बेसिकली गिलित बल्तिसान में वाकई वर्ल्ड फेमस एक एरिया है इस एरिया में हर साल हजारों और लाखों की तादाद में लोकल और फारन विजिटर्स आते हैं और यहाँ का विजिट करके चले जाते हैं ये के मनाजिर आप देख रहे हैं इस वक्त ये हैं फोर्ट से हिंज के मनाजिर भी हम कुछ देर में फोर्ट के अंदर चले जाएंगे और वहाँ पे एंशंट जो हिस्ट्री है उस हवाले से भी बात करेंगे ये जो एरिया है ना ये भी हमारा फोर्ट का हिस्सा है ये वेटिंग रूम है बीचक जाकर आप देख सकते हैं ये एक मिनिस्टर हाउस था पहले अच्छा। वजीर का घर था सही बादशाह के नीचे वजीर हुआ करता ना सही वजीर था

यहाँ पे आपने थोड़ी सी होशियारी करनी है सर थोड़ा नीचे करके चलना है क्योंकि इसके दरवाजे बहुत ही छोटे हैं तो चलते हैं फोर्ट के अंदर यहाँ पे ये भाई हमें गाइड करते हुए जाएंगे तैयार करिए एक साइड पे बर्तन जो रखे पीतल के हैं स्टोन के डेक्चे हैं गोल सा जो है वो तवा है चपातीस के लिए गंदम मसाला पीसने के लिए बड़े बर्तन जो रखे वो हलवा कद्दू के है कुछ चमचे हैं चिंचे है के सूप को पानी के जूस पीने के लिए ये छोटा सा लकड़ी का जो डब्बा रखा हुए साथ ही चूहेदानी है चूहे पकड़ने के लिए इस्तेमाल करते थे बाकी ये कमरा फ्रिज की जगह भी इस्तेमाल करते थे तक चाहिए ये बिल्कुल के यहीं पे बैठा करते थे

और तो उनके छोटे भाई हंसा में रहते साल बाद अंग्रेज़ों ने कहा कि आप उनको मानी कर सकते हैं उनका बेटा ये है मीर गजम खान सेकंड फिर 1945 में उस किले को छोड़ के यहाँ से नया महल मीर मोहम्मद जमाल खान चले गए थे इनका साहिबजादा हयात है जो हमारा एक्स गवर्नर बने जो है मीर गज़म फल खान है ये इन्होंने ये किला कि मलकियत थोड़े के नाते हैं पब्लिक के लिए डोनेट किया उनकी वाइफ है रानी अफुल्सा ऊपर इनके साहिबजादा है ये तीनों के तीनों ख्यात है बाकी ये प्रिंस के लिबास है क्योंकि रियासत होने के झंडे तीर कमाल बहादुर के लिए बाकी चांद पार क्योंकि अक्सर हम मुस्लिम जो ममालिक तो जान तारे मार्क है, है। आज के किले से ताल्लुक तो नहीं है ये डोडर खिदमा असर अंजाम दे चुके हैं किले को गिरने से बचाया है

ये इस लिए के रेनोवेशन के पहले से है फिर ये कुछ के से किसे किसे इसके लिए के है ठीक ये है। कमरा है छत पे मौसम खराब हो यही बैठते थे, थे और लोग उनके साथ नीचे रहा करते थे ये प्यारा कालीन जो है राजा के लिए बाहर तख्त के ऊपर बिछा के रखते थे मसनत की जगह पे और ये कॉपी है तो ये कॉपी रखे हुए है ये मोहे है चाइना और हंडा के दरमियान स्टील कुट के ऊपर जो के है। जी तो नाजरीन ये थे फोर्ट के खूबसूरत और डिटेल भी आपने देख ली उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह